हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाएंगे हरी मिर्च का अचार, जो कि बाहर से कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। हमारे फ्रिज में जो भी वीकेंड में बचता है, जैसे हरी मिर्च, अदरक, नींबू, तो उसी से हम अचार बनाएंगे। बाहर से कुछ भी नहीं लाना पड़ेगा। बहुत ही कम सामान, बहुत ही कम तेल से ये अचार बनकर तैयार होता है और बहुत जल्दी बनता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मेरी वीडियो पर बने रहें, पूरी वीडियो देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।